सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। सो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे। सो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं चटपटी चनाचूर की नमकीन। सो ये देखिए दोस्तों, चनाचूर की नमकीन बनाने के लिए हमने ये चना लिया है 250 ग्राम, यानी 1 पाव हमने चना लिया है दोस्तों। तो इसको हम पानी में डाल के धुल लेंगे दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, हमने पानी में डाल लिया है चना। अब हम इसे बॉईल होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने कुछ मसाले लिए हैं। मसालों में हमने 4 सूखी लाल मिर्च, जीरा और काला नमक और एक गोल मिर्च लिया है। तो ये सब मसालों को दोस्तों हम भून लेंगे। ये देखिए, पहले हम जीरा को भून रहे हैं। तो हमें भूनना सिर्फ मिर्चा और जीरा को है दोस्तों। तो ये देखिए, हमारा जीरा जो है वो भून चुका है। और ये देखिए, हम अपने जो सूखी लाल मिर्च हैं उसको भून रहे हैं। भून के दोस्तों हम इसका पाउडर बना लेंगे। तो ये देखिए, हमारा जो पाउडर है वो बन चुका है और हमारे चने भी उबल चुके हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हम गैस बंद कर देंगे। तो गैस बंद करने के बाद दोस्तों हम अपने चनों में से पानी निकाल लेंगे। देख सकते हैं जैसा कि आपकी हमने निकाल लिया है। चना हमारा सूखा हो जाएगा। और जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने कूट के चना को ऐसे चिपटा कर लिया है। तो ऐसे चिपटा कर लेंगे दोस्तों। हमें पूरा चना को मतलब पूरा नहीं कूटना है, हमें थोड़ा सा ही कूटना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने जैसे कूटा है इसको, बस हल्का ये चपटा हो दोस्तों। 1-2 बार कूट के वैसे कर लेना है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसे हल्का फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, फ्राई करने के लिए हमने ऑयल ले लिया है। तो फ्राई करने के लिए दोस्तों हम रिफाइंड ऑयल का यूज़ करेंगे और इसमें चने को अपने फ्राई करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा तेल जो है वो गर्म हो चुका है। अब हम इसमें अपने चनों को डाल देंगे। तो धीरे धीरे हमें चनों को डाल देना है दोस्तों। और चलाने के बाद दोस्तों हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो दोस्तों, फ्राई हम लो फ्लेम पे ही करेंगे। अगर हम आंच को तेज़ रखेंगे तो हमारा चना जो है वो जल भी सकता है, अच्छे से फ्राई भी नहीं होगा। तो अगर हम धीमे आंच पे इसको फ्राई करेंगे तो हमारा चना जो है वो हल्का सा कुरमुरा होगा। तो जो नमकीन है वो कुरकुरी ही खाने में अच्छी लगती है, इसलिए हम इसे लो फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। तो देखिए दोस्तों, हमारा चना जो है वो फ्राई हो चुका है। ऐसे ही करके हम अपने सारे चने जो हैं वो फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने चना जो है वो सारा फ्राई कर लिया है अपना, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो ये देखिए, हमारा चना है जो कि फ्राई हो चुका है। और ये हमारे सारे मसाले हैं जिसका हमने पाउडर बनाया है। तो वो अब ये मसालों को हम इसमें ऊपर से मिक्स करेंगे। ऊपर से छिड़कने के बाद दोस्तों अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हम थोड़ा थोड़ा ही मिक्स करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे वरना मसाला ज़्यादा हो सकता है दोस्तों। तो थोड़े थोड़े मसाले करके हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमारे जो मसाले हैं वो चने में मिक्स हो गए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो ये हमारी सुपर टेस्टी चटपटी चना की नमकीन तैयार है दोस्तों। तो अगर आपको हमारी ये नमकीन की रेसिपी पसंद आई फ्रेंड्स, तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और दूसरों के साथ ये रेसिपी शेयर करना ना भूलें और हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। थैंक यू।